बटुक एक संवेदनशील और समझदार भालू था जो बच्चों को अच्छे संस्कार सिखाता था। एक दिन उसने देखा कि कुछ बच्चे घर की कामवाली दीदी से ठीक से बात नहीं कर रहे थे। वे उनके काम को हल्के में ले रहे थे। बटुक ने बच्चों को पास बुलाया और प्यार से समझाया। उसने बताया कि घर की मदद करने वाले लोग हमारे परिवार का ही हिस्सा होते हैं। उनकी मेहनत से घर साफ, खाना तैयार और जीवन आसान बनता है। बटुक ने कहा कि सम्मान से बात करने से रिश्ते मजबूत होते हैं। बच्चों को अपनी गलती समझ आ गई। उन्होंने दीदी से माफी मांगी और धन्यवाद कहा। दीदी मुस्कुराई और घर का माहौल और खुशहाल हो गया। नैतिक: हर इंसान का सम्मान करना हमारी जिम्मेदारी है।